आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा होम रेमेडी जो आप लोगों के खांसी, जुकाम और गले के खराश में बहुत ही ज़्यादा लाभ पहुँचाएगा। एक तरफ हम इस महामारी से जूझ रहे हैं तो दूसरी तरफ हम बदलते मौसम के वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हम सभी के घरों में बड़े हो या बच्चे सभी को खांसी, जुकाम और बुखार की सामना करना पड़ रहा है। इसमें हमें समझ में नहीं आ रहा है कि ये वायरस का असर है या बदलते मौसम का। तो इसके लिए मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए ये होम रेमेडी। इस नुस्खे से हमें गले की खराश और खांसी, जुकाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। इस घरेलू नुस्खे के अंदर हम जो कुछ भी डालने वाले हैं वो आपके किचन में हमेशा वो चीज़ें मौजूद होती हैं, घर में ही मिल जाने वाली है। कोई भी चीज़ आपको बाहर से नहीं लेकर आना है। और ये दादी नानी की नुस्खे हैं, हमेशा से सदियों से हमें दादी नानी से ये चीज़ें खाने को मिली है और हमेशा दादी नानी इसे बनाती रही हैं। और हमारा खांसी, जुकाम और गले की खराश की जो भी समस्या होती थी वो चुटकियों में दादी नानी ख़त्म कर दिया करती थी। तो चलिए आज हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या डालेंगे और कैसे बनेगा। झटपट से ये बन जाने वाला होम रेमेडी बहुत ही काम का है और आप लोग इसे खाकर अपना गले का खराश और जुकाम, खांसी में काफ़ी हद तक राहत पा सकते हैं। ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि खांसी, जुकाम या गले में खराश है तो हम वायरस के शिकार हो चुके हैं। ये बदलते मौसम का भी असर हो सकता है हमारे ऊपर। तो इस रेमेडी को देखने के लिए वीडियो के एंड तक आप लोग बने रहिएगा और सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हल्दी पाउडर है, ये शहद है, सेंधा नमक, अदरक, दालचीनी का टुकड़ा, लौंग और काली मिर्च। यहाँ पे पहला चीज़ जो मैं ले रही हूँ वो है काली मिर्च। काली मिर्च मैं 20 से 25 दाने ले रही हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे काली मिर्च को। अब इसे एक बाउल में रख दूँगी और जो दूसरा चीज़ है वो मैं लूँगी लौंग। यहाँ पे लौंग भी आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे लौंग हमें लेना है काली मिर्च से आधा, यानी कि 20 से 25 पीस मैंने लिया है काली मिर्च। तो यहाँ 10 से 12 मैं लूँगी लौंग। और लौंग में ध्यान रखने वाली बात ये है कि ये जो फूल वाला लौंग है ना, यही लेना है, बिना फूल का लौंग नहीं लेना है। जो इसका फूल होता है ना उसी में वो हर चीज़ें मौजूद होती है जो हमारे जुकाम और खांसी के लिए फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे ये देखिए फूल वाला लौंग मैंने 12 पीस बाउल के अंदर डाल दिया है। अब तीसरी चीज़ मैंने यहाँ पे लिया है दालचीनी का टुकड़ा, ये 2 इंच के करीब है। आपके पास ये नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। इसके जगह पे आप तुलसी भी ले सकते हैं, आपके पास तुलसी है तो। अब गैस ऑन करके इसे कुछ सेकेंड के लिए मुझे भून लेना है। यहाँ पे लौंग, दालचीनी और काली मिर्च तीनों चीज़ों को हम ज़्यादा देर के लिए नहीं भूनेंगे, मात्र 20 से 30 सेकेंड के लिए हमें रोस्ट कर लेना है। तो ये अच्छा से भून चुका है। चलिए गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इसे निकाल लेते हैं इमनदास्ते के अंदर और इसका कूटकर हम पाउडर तैयार करेंगे। आप यहाँ पे ज़्यादा का बना रहे हैं पाउडर तो मिक्सी जार में भी पीसकर तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बनाकर दिखाना है आप लोगों को, इसलिए इमनदास्ते का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसे बहुत अच्छा से पाउडर के फॉर्म में हमें तैयार कर लेना है कूटकर। बड़ों को आप दे रहे हैं तो थोड़ा दरदरा भी रहेगा तो चलेगा, बट बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल बारीक पाउडर तैयार करें। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने अच्छा से कूटकर इसे पाउडर के तरीके में तैयार कर लिया है, ये देखिए। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं एक बाउल के अंदर। तो अब मैं बताऊंगी कि इसमें अदरक को कैसे इस्तेमाल करेंगे। अदरक 1 इंच लेकर धोकर अच्छे से छिलके हटाएंगे और बारीक कट करके इसे कूट लेंगे। कूटने के बाद इसे कॉटन के कपड़े से इसका जूस छान लेंगे और 1 चम्मच के करीब जूस को डाल देंगे। अदरक नहीं डालना चाहते हैं तो इसके जगह पे सौंठ का जो पाउडर आता है उसे आप ले सकते हैं। ये पाउडर आसानी से बाज़ार में मिल जाता है, घर में रखिए और जब भी आपको बनाना है इसका पाउडर इस्तेमाल में ले सकते हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे एक बाउल में मैं पाउडर को निकाल लूँगी जो काली मिर्च और लौंग दालचीनी से तैयार किया है। तो यहाँ पे 2 चम्मच के करीब पाउडर है, छोटे चम्मच से, उसे मैं निकाल लेती हूँ इस बाउल के अंदर। उसके बाद इसमें बाकी की चीज़ें हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे पाउडर को हमने निकाल लिया है और अब इसमें दूसरा चीज़ जो ऐड करने वाली हूँ मैं, वो है आधी चम्मच सौंठ पाउडर। सौंठ पाउडर आप नहीं डाल रहे हैं, अदरक का जूस डाल रहे हैं तो 1 चम्मच डालें। उसके बाद डालेंगे सेंधा नमक। सेंधा नमक तो गले में बहुत ज़्यादा आराम देता है, बहुत ही लाभकारी होता है। उसके बाद हम डालेंगे 2 पिंच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर एंटीबायोटिक होता है और कितना फ़ायदेमंद होता है वो किसी से भी छुपा नहीं है। सारे चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तरीके से मिक्स तैयार करके आप बहुत दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी खाना है निकालिए और तुरंत बनाइए और खाइए। तो ये देखिए, इस तरीके से मिक्स करने के बाद एक मेंबर के लिए 1 चम्मच काफ़ी है। 1 चम्मच पाउडर लेंगे और शहद में मिलाएंगे और उसके बाद इसे खा लेंगे। बच्चों के लिए इतना काफ़ी है, 1 चम्मच का चौथा भाग। तो चलिए, मिक्स तैयार हो चुका है, इसे इसी तरीके से बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। अब खाना कैसे है वो बताती हूँ। 1 चम्मच के करीब हम शहद लेंगे। 1 मेंबर के लिए मैं बता रही हूँ आपको। 1 चम्मच शहद लीजिए और उसमें मैं डालूँगी छोटा चम्मच से 1 चम्मच के करीब ये मिक्स जो हमने पाउडर तैयार किया है। तो 1 चम्मच इसे डालकर और शहद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये खाने के लिए रेडी है। यदि आप ज़्यादा मेंबर के लिए बना रहे हैं तो इसी में शहद बढ़ा दीजिए और जो पाउडर हमने तैयार किया है उसे भी बढ़ा दीजिए। तो चलिए, ये मिक्स तो 1 आदमी के लिए रेडी है। मैं बाकी लोगों के लिए भी बता देती हूँ। इसमें थोड़ा सा शहद और डाल देंगे और उसके बाद जो पाउडर है उसे भी डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। देना कैसे है वो भी आपको बता देती हूँ। बड़ों को आप दे रहे हैं तो इसे 1 चम्मच दीजिए और सुबह और शाम देना है, और छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो इस 1 चम्मच में जो चौथा भाग होता है उतना बच्चों को देना है। 5 साल से नीचे के बच्चों को ना दे तो ही अच्छा है। छोटे बच्चों को आप डॉक्टर की सलाह से ही कोई भी चीज़ें दें, ये बड़ों को दें, और 5 साल से ऊपर के जो बच्चे हैं उन्हें भी आप इसे 1 चम्मच के चौथा भाग आप दे सकते हैं। और बड़ों को दे रहे हैं तो 1 चम्मच दें और देना है इसे सुबह और रात को। और जब इसे आप खा लें उसके बाद 1 घंटे तक खाना, पानी या चाय कुछ भी नहीं लेना है। यानी सुबह जब इसे खाएं तो 1 घंटे तक कुछ नहीं खाना है और रात को भी इसे खाकर सो जाएं। तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। कैसा लगा?